أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ویورز, میں ہوں ندیم شوکت اور آپ دیکھ رہے ہیں ندیم شوکت ٹی وی. آج میں آپ کے لیے ایک اور لے کے آیا ہوں زبردست قسم کی ویڈیو, امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز کمنٹ کریں, لائک کریں اینڈ شیئر کریں, اور جو لوگ میرے چینل پہ نیو ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری آنے والی مزید ویڈیوز ان تک پہنچ سکیں. جزاک اللہ. ویورز, ٹوڈے آئی ول ٹاک اباؤٹ میموری. اٹ از اے ویری امپورٹنٹ ٹاپک ان سائیکالوجی. انشاءاللہ آفٹر دس ویڈیو یو ول انڈرسٹینڈ واٹ از میموری, what are the major stages of memory, types of memory, how to improve your memory, psychological tests used to assess memory. Memory is an organism ability to encode, store, retain and subsequently recall information and past experiences in the human brain. میموری انسان کی وہ صلاحیت ہوتی ہے کہ جو چیزوں کو سٹور کرنے میں, انکوڈ کرنے میں اور لمبے عرصے تک اپنے ذہن میں محفوظ کرنے میں مدد دیتی ہے, اس صلاحیت کو میموری کہتے ہیں یا یادداشت کہتے ہیں. سٹیجز آف میموری, بیسیکلی دیر آر تھری سٹیجز آف میموری. فرسٹ ون از انکوڈنگ, سیکنڈ ون از سٹوریج اینڈ تھرڈ ون از ریٹریویل. Encoding refers to how you transform a physical sensory input into a kind of representation that can be placed into the memory. Storage refers to how you retain encoded information in memory. Retrieval refers to how you again access to information stored in memory. Simply, encoding جو بھی آپ کے سینس آرگن انفارمیشن برین تک لے کے جاتے ہیں, آپ اس کو پریزنٹیبل وے میں کیسے سٹور کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں انکوڈنگ. اور سٹوریج جو ہوتی ہے, اس انکوڈنگ انفارمیشن کو کیسے آپ نے سٹور کرنا ہے لمبے عرصے تک, اس کو کہتے ہیں سٹوریج. اینڈ ریٹریول جو ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اس سٹور انفارمیشن کو کیسے آپ نے دوبارہ کسی نئے سینیریو میں استعمال کرنا ہے, اس کو کہتے ہیں ریٹریول. ٹائپس آف میموری, basically there are three types of memory. One is sensory memory, second is short term memory and third one is long term memory. جب آپ sensory memory کو focus کرتے ہیں یا اس کے اوپر attention pay کرتے ہیں تو وہ آپ کی short term memory بن جاتی ہے, اور جب آپ short term memory کو rehearsal کرتے ہیں, اس کو repeat کرتے ہیں, اس کو revise کرتے ہیں بار بار, تو وہ آپ کی لانگ ٹرم میموری بن جاتی ہے. تو بیسیکلی یہ تین میجر ٹائپس آف میموری ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو تین ٹائپس ہیں, تھری ٹائپس ہیں, یہ آگے بھی فردر سب ڈیوائڈڈ ہوتی ہیں. وہ کون کون سی ہے ہم اس کے اوپر بات کرتے ہیں. بیسیکلی تھری ٹائپس ہیں, سینسری میموری, شارٹ ٹرم میموری, لانگ ٹرم میموری. لانگ ٹرم میموری از فردر سب ڈیوائڈڈ انٹو ٹو کیٹیگریز, ایکسپلیسٹ میموری اور ڈکلیریٹو میموری, امپلیسٹ میموری اور پروسیجریل میموری. ایکسپلیسٹ میموری اور ڈکلیریٹو میموری از آلسو فردر سب ڈیوائڈیڈ انٹو ٹو کیٹیگریز. فرسٹ ون از ایپیسوڈک میموری اینڈ سیکنڈ ون از سیمانٹک میموری. سینسری میموری, سینسری میموری ہولڈ سینسری انفارمیشن لیس دین ون سیکنڈ آفٹر این آئٹم از پرسیوڈ. سینسری میموری بیسیکلی جو آپ چیز اپنے سینس آرگن سے محسوس کرتے ہیں, دیکھتے ہیں, سنتے ہیں, اس کو ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے اپنے دماغ کے اندر اسٹور کرنا, وچ از اپروکسیمیٹلی ان سیکنڈس اور لیس دین سیکنڈس, اس کو سینسری میموری کہتے ہیں. اگر کوئی چیز آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں تو وہ آئیکونک میموری ہوگی.
अगर कोई कानों से सुन रहे हैं, ऑडिटरी स्टिमुलाई है आपका, तो वो इकोइक मेमोरी होगी। और अगर आप अपने जिस्म पे किसी चीज़ के टच होने का एहसास महसूस कर रहे हैं, तो वो आपकी हेपेटिक मेमोरी है, यानी सेंसरी मेमोरी की तीन मेजर टाइप्स हैं, आइकॉनिक मेमोरी, इकोइक मेमोरी एंड हेपेटिक मेमोरी। शॉर्ट टर्म मेमोरी, इसको शॉर्टली हम एसटीएम भी बोलते हैं। शॉर्ट टर्म मेमोरी को प्राइमरी मेमोरी, एक्टिव मेमोरी और वर्किंग मेमोरी भी कहते हैं। शॉर्ट टर्म मेमोरी मेमोरी रिकॉल्स फॉर ए पीरियड ऑफ सेवरल सेकंड्स टू मिनट। जिस तरह हमने पीछे पढ़ा, सेंसरी मेमोरी बेसिकली सेकंड्स तक होती हैं या लेस देन सेकंड्स तक होती हैं। शॉर्ट टर्म मेमोरी कुछ सेकंड से कुछ मिनट तक हमारे जिस जो ब्रेन के अंदर स्टोरेज कैपेसिटी होती है, उसको शॉर्ट टर्म मेमोरी कहते हैं। लॉन्ग टर्म मेमोरी और LTM। लॉन्ग टर्म मेमोरी क्या होती है? सेंसरी मेमोरी लेस देन सेकंड्स, शॉर्ट टर्म मेमोरी सेकंड्स टू मिनट्स, एंड लॉन्ग टर्म मेमोरी मिनट्स टू आवर्स, आवर्स टू डेज, डेज टू ईयर्स, ईयर्स टू डेकेड्स। मतलब ये लॉन्ग टाइम तक हमारे ब्रेन के अंदर स्टोरेज कैपेसिटी होती है, उसको हम कहते हैं लॉन्ग टर्म मेमोरी। लॉन्ग टर्म मेमोरी इज फर्दर सब डिवाइडेड इंटू टू कैटेगरीज। वन इज एक्सप्लिसिट और डिक्लेरेटिव मेमोरी, अदर इज इम्प्लिसिट और प्रोसीजरल मेमोरी। एक्सप्लिसिट मेमोरीज, एक्सप्लिसिट मेमोरी ऑल्सो नोन एज डिक्लेरेटिव मेमोरीज, इंक्लूड ऑल द मेमोरीज दैट आर अवेलेबल इन कॉन्शियसनेस। डिक्लेरेटिव मेमोरी इज द मेमोरीज ऑफ फैक्चुअल इंफॉर्मेशन, जनरल नॉलेज, डाटा एंड इवेंट्स। एक्सप्लिसिट मेमोरी बेसिकली जो हमारे इवेंट से रेलिवेंट होती है, जनरल नॉलेज होता है, फैक्चुअल इंफॉर्मेशन होता है, उसकी स्टोरेज को हम कहते हैं एक्सप्लिसिट मेमोरी। ये बेसिकली दो टाइप्स की होती है, वन इज एपिसोडिक मेमोरी एंड सेकंड इज सेमेंटिक मेमोरी। एपिसोडिक मेमोरी रिलेटेड टू स्पेसिफिक इवेंट, जैसा कि हम जब पहली दफ़ा कॉलेज जाते हैं तो जो हमारा फर्स्ट डे ऑफ कॉलेज है वो हमें याद रहता है, या जो हमारा मैरिज डे होता है वो भी मोस्टली याद रहता है, जब हमारे कोई बेटा या बेटी पैदा होती है तो वो भी हमें याद रहता है। मतलब कोई ऐसे इवेंट्स जो कि जो मेमोरेबल इवेंट्स होती है वो ज़्यादा देर तक हमारे ब्रेन में स्टोर रहते हैं, वो होती है एपिसोडिक मेमोरी। सेकेंड इज सेमेंटिक मेमोरी, नॉलेज अबाउट द वर्ल्ड। ये वो कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो कि हमारी जनरल लाइफ्स में हमारे हमें इनका सामना करना पड़ता है। लाइक बुक का कॉन्सेप्ट है, बुक क्या होती है? पढ़ने के लिए होती है, हमारे नॉलेज को इन्हांस करती है, हमें दूसरों की मतलब इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है। तो हमें एक कॉन्सेप्ट है हमारे दिमाग के अंदर कि बुक बुक क्या है। इसी तरह डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, सब्सट्रैक्शन, एडिशन, ये भी हमें पता है कि ये क्या चीज़ें होती हैं, तो वो क्या है? हमारी सेमेंटिक मेमोरी। इम्प्लिसिट मेमोरीज, इम्प्लिसिट मेमोरीज आर दोज डेट आर मोस्टली अनकॉन्शियस। जिस तरह हमने पढ़ा, एक्सप्लिसिट मेमोरी हमारे कॉन्शियस और ये इम्प्लिसिट मेमोरी मोस्टली अनकॉन्शियस लेवल पे होती है। दिस टाइप ऑफ मेमोरी इंक्लूड्स प्रोसीजरल मेमोरी विच इन्वॉल्व्स मेमोरीज ऑफ बॉडी मूवमेंट एंड हाउ टू यूज ऑब्जेक्ट इन द एनवायरमेंट। मतलब हम गाड़ी किस तरह ड्राइव करते हैं, कंप्यूटर को कैसे ऑपरेट करते हैं, फ्रिज को कैसे खोलते हैं, बाईसाइकिल को कैसे स्टार्ट करते हैं, साइकिल को कैसे चलाते हैं, डेली एक्टिविटीज़ में हम किताब को कैसे पढ़ते हैं, लिखते कैसे हैं, तो ये क्या है? हमारी इम्प्लिसिट मेमोरीज हैं। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, हाउ टू इम्प्रूव योर मेमोरी। इसमें कुछ स्टेप्स हैं, कुछ पॉइंट्स हैं जिनको अगर आप अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी मेमोरी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगी, इम्प्रूव हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी,
इन्हांस हो जाएगी। फर्स्ट ऑफ ऑल, अवॉइड क्रैमिंग, रट्टा छोड़ दें। कोई भी चीज़ पढ़ते हैं तो कभी भी रट्टा ना लगाएं। जो भी चीज़ पढ़ते हैं उसको फुली अटेंशन पे करें और उसकी कंसेप्ट फॉर्मेशन करें अपने दिमाग के अंदर, तो वो क्या करेगी, आपकी मेमोरी को इन्हांस करेगी, स्ट्रॉन्ग करेगी। फोकस योर अटेंशन, कोई भी चीज़ पढ़ते हैं अच्छी तरह पढ़ें, अपनी अटेंशन पे करें। जिस तरह हमने पहले पढ़ा, सेंसरी मेमोरी को अगर हम अटेंशन पे करते हैं तो वो हमारी शॉर्ट टर्म मेमोरी बन जाती है, और शॉर्ट टर्म मेमोरी को हम रिहर्सल करते हैं तो वो हमारी लॉन्ग टर्म मेमोरी बन जाती है। तो जब आप किसी चीज़ को अटेंशन पे करेंगे तो वो डेफिनेटली आपको लॉन्ग टाइम तक मेमोराइज रहेगी। स्ट्रक्चर एंड ऑर्गेनाइज, चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना सीखें। जब कोई भी चीज़ है स्कैटर्ड फॉर्म में होगी तो वो डेफिनेटली इतनी अच्छी तरह आपको नहीं लगेगी, लेकिन जब वही चीज़ एक अच्छी तरह और वेल डिज़ाइन फॉर्म में होगी, वेल ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में होगी, तो इसी वो हमें बहुत अच्छी लगेगी। इसी तरह जो भी इंफॉर्मेशन होती हैं, अगर स्कैटर्ड इंफॉर्मेशन होगी तो वो हमारे दिमाग में लीस्ट कम वक्त तक स्टोर रहेंगे। अगर वो ऑर्गेनाइज्ड वे में है तो वो हमारे जिस्म में, हमारे दिमाग में ज़्यादा देर तक स्टोर रहेगी। तो हमेशा चीज़ों को ऑर्गेनाइज करें। यूटिलाइज निमोनिक डिवाइसेस, लंबी चीज़ों को, मुश्किल चीज़ों को या इम्पोर्टेंट चीज़ों को, एक ये भी तरीका है कि उसके निमोनिक्स बना दिए जाए। निमोनिक क्या होता है, मतलब चीज़ों को शॉर्ट करके 1 to 2 वर्ड्स में कन्वर्ट कर देना या एक सेंटेंस बना लेना। मिसाल के तौर पे जिस तरह अभी क्रीनियन नर्व्स है, क्रीनियन नर्व्स देर आर 12 इन नंबर्स, और हमें इस तरह याद करना भी मुश्किल हो जाता है। तो हम इसका निमोनिक, जिस तरह के मैंने एक पहले भी वीडियो बनाई है उसके अंदर भी मैंने बताया, क्रीनियन नर्व्स के अंदर भी, तो मैंने एक निमोनिक यूज़ किया है उधर, सम से मेरी मनी बट माई ब्रदर से बिग बेन मैटर मोस्ट। तो ये जो निमोनिक है, ये अकॉर्डिंग टू फंक्शंस ऑफ क्रीनियन नर्व, ये उसका निमोनिक है। इससे क्या है, आपको क्रीनियल नर्व्स इजीली याद हो जाएंगे। इसी तरह प्राइड की साइकोसेक्सुअल स्टेजेस हैं, ओल्ड एज पेरेंट्स लव्स ग्रेप्स, जैसे ओ फॉर ओरल, एच फॉर एनल, पी फॉर फेलिक, लव फॉर लिटेंसी एंड जी फॉर जेनिटल। तो दीज आर द निमोनिक्स विच वी कैन यूज फॉर इम्प्रूवमेंट ऑफ आवर मेमरी। 5 स्टेप है एलेबोरेट एंड रिहर्स। कोई भी जो चीज़ होती है उसको डिस्क्रिप्टिव वे में पढ़ें। ज़्यादा पढ़ेंगे आपको वो ज़्यादा देर तक अपने दिमाग में स्टोर रहने में मदद करेगा, तो उसको बार बार रिपीट करें। तो ये भी एक बहुत अच्छा मेथड होता है मेमोरी को इम्प्रूव करने का। विजुलाइज कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर इम्प्रूवमेंट ऑफ मेमोरी। कोई भी चीज़ है उसकी कॉन्सेप्ट क्लियर किया, रट्टा लगाने की बजाय उसके कॉन्सेप्ट अगर को आपको क्लियर होंगे तो वो डेफिनेटली ज़्यादा देर तक आपकी मेमोरी को इम्प्रूव भी करेंगे और शार्पन भी करेंगे। रिलेटेड न्यू इन्फॉर्मेशन टू थिंग्स यू ऑलरेडी नो, जो चीज़ नहीं सीख रहे होते हैं उसको पुरानी चीज़ों के साथ रिलेट करें और एसोसिएट करें। जब आप उनको पुरानी चीज़ों के साथ एसोसिएट करेंगे तो वो डेफिनेटली आपके दिमाग में ज़्यादा देर तक स्टोर रहेगी, और एसोसिएशन इज़ अ वेरी गुड वे टू मेमोराइज न्यू थिंग्स। जब भी कोई चीज़ सीखते हैं तो उसको एसोसिएट करें किसी चीज़ के साथ, तो वो देखिएगा इंशाल्लाह वो आपके दिमाग में ज़्यादा देर तक स्टोर रहेगी। रीड आउट लाउड, एक ये भी रिसर्च है कि जब आप ऊंचा बोलते हैं तो आपके दिमाग के अंदर वो जो आप बोल रहे होते हैं वो कानों के ज़रिए सुनता है और वो इंटरप्रेट होता है दिमाग के अंदर, तो वो भी आपको ज़्यादा देर तक सुनता है। बट कीप इट माइंड, कभी भी इतना ऊंचा ना पड़े कि आपके इर्द गिर्द वाले लोग डिस्टर्ब हों। हमेशा एक चीज़ याद रखें, कभी भी दूसरों की तकलीफ़ का बायस ना बने। बाबा भोले शाह रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, टादे मस्जिद टादे मंदिर, टादे जो कुछ टहंदा, एक बंदे दा दिल ना टावी, बंद रब दिलां विच रहंदा। तो कभी भी ऐसा कोई काम ना करें जिससे दूसरे लोगों की दिल आजारी हो।
Hope you understand. Pay extra attention to difficult information. कभी भी जो difficult टास्क होते हैं उनसे कभी भी घबराए मत. अलबत्ता जो डिफ़िकल्ट टास्क होते हैं उसको ज़्यादा टेंशन से, ज़्यादा फोकस से पढ़ें, तो वह इंशाल्लाह जब आप उसको करेंगे तो उसमें आपको मदद भी मिलेगी अल्लाह ताला की तरफ से, और आपको मज़ा भी आएगा, और आप इसमें इंशाल्लाह सीखेंगे भी ज़रूर. कभी भी कोई भी जो चीज़ डिफ़िकल्ट होती है उसको डिनाई ना करें, उसको स्किप ना करें. अपने ज़िंदगी में जब भी कोई डिफ़िकल्टी आती है तो अल्लाह ताला उसमें एक इंसान के लिए सबक पैदा करते हैं और इंसान उसी से सीखता है, तो उसको चीज़ को आप ज़्यादा अटेंशन से करें. वेरी योर स्टडी रूटीन्स. आप अपनी, लेट्स सपोज अगर मैं रात को पढ़ता हूँ तो ये एक मेरी हैबिट है. अगर मैं दिन को पढ़ूंगा तो ये मुझे एक अजीब सा लगेगा, लेकिन रिसर्चर्स ये कहते हैं अगर आप अपनी रूटीन्स को चेंज करते हैं तो ये भी आपकी मेमोरी को इम्प्रूव करती है. मिसाल के तौर पे मैं अगर रात को पढ़ता हूँ, मैं दिल को भी पढ़ूंगा तो ये मेमोरी को इंक्रीज करेंगे, इन्हांस करेंगे. गेट सम स्लीप्स. रिसर्चर्स ये कहते हैं कि जब भी आप पढ़ते हैं थोड़ा सा स्लीप और क्लूला कर लिया करें, ये आपकी मेमोरी को शार्पन करने का एक बेहतरीन तरीका है. होप कि आपको समझ आया होगा. साइकोलॉजिकल टेस्ट यूज टू असेस मेमोरी. बेसिकली दीज आर द मेन टेस्ट विच वी आर यूज इन साइकोलॉजिकल टेस्टिंग टू असेस मेमोरी. फर्स्ट इज विस्कोनसिन कार्ड स्कोरिंग टेस्ट, कॉम्प्रीहेंसिव असेसमेंट प्रोस्पेक्टिव मेमोरी, कैप, द बैचलर मेमोरी स्केल, रिवर मेड बिहेवियर मेमोरी टेस्ट, रिकग्निशन मेमोरी टेस्ट, मेमोरी असेसमेंट स्केल, द बेंटन विजुअल रिटेंशन टेस्ट और बेंटन टेस्ट और BVRT, कैलिफोर्निया वर्बल लर्निंग टेस्ट, गोलन फिगर टेस्ट. दीज आर द टेस्ट विच वी आर यूज टू असेस द मेमोरी ऑफ एन इंडिविजुअल. होप कि आपको समझ आया होगा. थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो. यू आर वॉचिंग नदीम शोकर TV. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिएगा. और अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और टॉपिक के ऊपर, जो आपका अपना पसंदीदा टॉपिक है, उसके ऊपर वीडियो बनाऊं, तो आप वो भी मुझे कमेंट पे बता सकते हैं. जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन उनको पहुँच सके. जज़ाकअल्लाह.